अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं इस वक्त खड़ा हूँ चाचड़ा शरीफ बे नज़ीर शहीद पुल पर। अगर इस जगह को देखा जाए तो मैं खड़ा हूँ, ये जो साइड है ये कोट मीठन शरीफ वाली साइड है, और वो वाली साइड जो है इस पुल की दूसरी साइड पे देखें वो वाली साइड है चाचड़ा शरीफ वाली साइड। तो असल जो प्रेशर है पानी का, जो दबाव है पानी का, वो कोट मीठन वाली साइड पर पानी का जो पुल की कोट मीठन वाली साइड है ना, वहाँ पर है। ख़ास तौर पर यहाँ पर आपको ये दबाव मिलेगा पानी का, यहाँ पर शदीद दबाव है और बहुत ज़्यादा पानी बह रहा है। अगर दूसरी साइड पे जाके देखें चाचड़ा शरीफ वाली साइड पर, तो वहाँ पर पुल के 6 से 7 दर्रे आपको खाली नज़र आएंगे, वहाँ पर पानी नहीं बह रहा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दरिया के अंदर पानी नहीं है। पानी एक साइड पे बह रहा है, लेकिन बहुत ज़्यादा प्रेशर के साथ बहुत ज़्यादा पानी बह रहा है। और इस वक्त जो बताया जा रहा है वो बताया ये जा रहा है कि 7 लाख क्यूसेक का रेला पानी का यहाँ से अभी गुज़र रहा है, और मज़ीद पानी पीछे से आ रहा है, और बहुत सारे लोगों का पीछे नुकसान हो चुका है और आगे भी हो रहा है। लोगों से ये गुजारिश है कि अपना और अपने बच्चों का, अपने माल मवेशियों का ख्याल रखें और महफूज मकामात की तरफ चले जाएं। अगर नहीं जा सकते तो अगर किसी जगह पे फंसे हुए हैं तो उस जगह पर अपना हिफाजती इक़दामात को पूरा कर लें, क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा है और इसका प्रेशर भी बहुत ज़्यादा है। मज़ीद पानी भी आ रहा है। अपना और अपने बच्चों का ख्याल रखें, अपने माल मवेशियों का ख्याल रखें, जितना हो सकता है एहतियाती तदाबीर कर लें। शुक्रिया। हम आपको लम्हा ब लम्हा आगाह करते रहेंगे। जैसा कि मैंने आपको वादा किया था कि कल मैंने वीडियो बनाई थी और बताया था कि 1 फुट पानी, 1 से 2 फुट पानी चढ़ चुका है। आज वही पानी तकरीबन 4 फुट चढ़ चुका है चाचड़ा शरीफ के मकाम पर, और पानी मज़ीद भी पीछे से आ रहा है। तो लम्हा ब लम्हा हम आपको आगाह करते रहेंगे, बताते रहेंगे कि पानी की क्या सिचुएशन है, क्या सूरत हाल। इस वक्त मैं ख़ुद पानी के अंदर खड़ा हुआ हूँ और आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ और बता रहा हूँ, लम्हा ब लम्हा आपको अपडेट कर रहा हूँ, और मज़ीद भी आगे करता रहूँगा। शुक्रिया।